फ्रेंड्स हैप्पी मॉर्निंग, नमस्कार। आज हम बात कर रहे हैं एक बहुत ही यूनिक रेमेडी जिसका नाम है स्पॉन्जिया टोस्टा। ये रोस्टेड स्पॉन्ज है फ्रेंड्स, उससे बनी हुई रेमेडी है। इस रेमेडी का पिक्यूलर सिम्टम्स यह है कि यह रेमेडी बहुत अच्छा काम करती है क्रोनिक बुफिंग कफ क्रिटिकल कंडीशन में हो, स्पेशली रात के समय में सोने ही ना दे। दिन में बल्कि कम रहेगी या कि नहीं रहेगी, लेकिन रात को जैसे पेशेंट सोना शुरू करता है तो उसकी खांसी बहुत ज़्यादा आती है और वो बेचैन हो जाता है और आसपास के लोग भी उसके नहीं सो पाते। इसका एक पेक्यूलर सिम्टम्स है। इसके साथ साथ ये रेमेडी बहुत अच्छा काम करती है, मेल जेनाइटल ऑर्गन्स के ऊपर काम करती है, स्पेशली इन्फ्लेमेशन ऑफ टेस्टिकल रीजन या टेस्टिस के पास अगर है तो उसके लिए बहुत यूनिक रेमेडी है। डिटेल में हमने वीडियो बनाए हैं, आप उसको जरूर देखें।